नमस्कार। देश की सर्वोच्च पंचायत में लोकहित पर होने वाली चर्चा के कार्यक्रम संसद संवाद में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रीति सिंह। संसद का ये शीतकालीन सत्र स्थायी सदन यानी राज्यसभा का 250वां सत्र है। देश के संसदीय लोकतंत्र में उच्च सदन के योगदान को रेखांकित करने और उसे प्रासंगिक बनाए रखने के लिए ये सत्र स्मरणोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। इसी क्रम में सदन में भारतीय शासन व्यवस्था में राज्यसभा की भूमिका और सुधारों की आवश्यकता पर विशेष चर्चा हुई। सभापति एम वेंकैया नायडू ने इस विशेष चर्चा का शुभारंभ किया। Honorable members, the opportunities of being part of unique and landmark events in one's own lifetime come rarely. I have heard many expressing a sense of deprivation for not being part of the freedom struggle and witnessing the subsequent dawn on the 15th of August 1947. I was one among them, to be honest. Today, all of us have the honor of being associated with and part of historic 250th session of this August House. I compliment all of you for this rare and unique opportunity worth cherishing for a long time. Rajya Sabha came into being after extensive deliberations by the Constituent Assembly over the need for a second chamber of parliament. Some opposed it and others supported it, and in the process of that debate, the role and mandate of this August House was well defined. This House held its first sitting on May 13, 1952. During the last 67 years, Rajya Sabha has played out its role in the socio-economic transformation of the country. This was also a period when democracy in our country grew from strength to strength, consolidating itself with every election, defying the prophets of doom. We have adopted and executed the parliamentary democracy as the cardinal principle of governance based on rule of law and equality. This momentous occasion is an opportune time for collective reflection on the journey so far and sincere introspection over the missed opportunities. This is warranted so that we don't repeat the mistakes, if any, of the past. We need to learn from the experience of the last 67 years, and if we don't, there is an inherent risk of making ourselves irrelevant. That is precisely the reason for today's discussion on the role of Rajya Sabha in Indian polity and the way forward. To give a brief account of the journey of Rajya Sabha since 1952, during the last 249 sessions, this August House held 5,466 sittings and passed as many as 3,817 bills. These include several pioneering and far-reaching legislations that rewrote the socio-economic landscape of our country. From passing the Hindu Marriage and Divorce Bill in 1952 to the Muslim Woman Protection of Rights and Marriage Bill in 2019. From the imposition of additional excise duty on dhotis to introduction of the Transformative Goods and Service Tax in 2017. From passing the Industrial Disputes Amendment Bill in 1954 to the New Delhi International Arbitration Center Bill in 2019. From clearing the Andhra State Bill in 1953 to the Jammu-Kashmir Reorganization Bill in 2019, from passage of the All India Institute of Medical Sciences Bill in 1955 to the National Medical Council Bill in 2019, from setting up of the University Grants Commission in 1954 to empowering the children with the right to free and compulsory education in 2009, and passing the Preventive Detention Second Amendment Bill in 1952 to the Unlawful Activities Prevention Amendment Bill in 2019. This August House has played a significant role in addressing the challenges faced besides meeting the requirements of the nation from time to time. But we still have miles to go and make up for the time lost and opportunities missed, and in particular about the functioning of this August House. Honorable members, this is an occasion for recalling the good things done and pat on our backs. But all is not well. There is a lot to be desired
with widespread public concern over the way we have been conducting ourselves in the House. These concerns are very well known, and I don't want to go to them in great detail. The question that each one of us need to ask is, are we contributing to enhancing the standing of this august institution by our words and deeds, both within the House and outside? Looking for answers helps in mending our ways. This House of Elders is virtually co-equal with the House of the People, except in matters of no confidence motions and money bills. Our former president and a veteran member of this august House, Sri Pranab Mukherjee, in his article in Hindustan Times today, said that since its inception in 1952, the Rajya Sabha not only guided the lawmaking process, but also prevented hasty legislation working on the federal principles of Indian polity. He further said, and I quote, "It will be desirable on the part of the members of Rajya Sabha to remember that they have to maintain a fine balance between becoming obstructionist or redundant. The Rajya Sabha cannot mischievously veto everything and that at anything that the Lok Sabha passes and become obstructionist. And at the same time, it should not be rubber stamp anything and everything passed by the Lok Sabha, lest it becomes redundant," unquote. I'm sure the sagacious words of Sri Pranab Mukherjee will provide necessary guidance for conducting ourselves in this august House. So what emerges is that the honorable members of this august institution should enrich the proceedings of the House with enlightened discussions and debates by bringing into play their wisdom, knowledge, and expertise, and by presenting different perspectives on any issue under the consideration of the House. Pranab Da says, and I quote, "As the members are chosen by the respective parties, it is expected that more politically astute persons will come to Rajya Sabha. The 12 members nominated by the President of India are further representatives of this expectation. It is indeed supposed to enrich the deliberative character of the Parliament." Honorable members, over the last 2 years since assumption of this august office, I have been regularly voicing my concern over the functioning of our legislature in general and of this House in particular. As you all discuss the need to improve the functioning of this august House, I suggest some issues for your consideration in future. Adequacy of the number of sittings in the context of the House, meeting for about 60 to 70 days in a year now, keeping in view the nature and volume of legislations and time available for discussing issues of public importance. Number two, adequacy of the present rules of business of the House and changes required, if any. Number three, adequacy and effectiveness of various instruments presently available for the members to present their views on legislative proposals and raising issues of public concern. Number four, adequacy and effectiveness of the present procedure currently being followed in the House. Number five, norms to be followed for enabling equitable and wider participation of members in the debates. Number six, ensuring that the members with the right background and abilities to enrich debates are sent to this House. Number seven, ensuring self-discipline on the part of the members to ensure compliance with the rules of the business for orderly functioning of the House. Number eight, requirement of infrastructure support to the members to enable informed contribution to the debates in the House. Number nine, ensuring adequate presence of members in the House all through the proceedings and in the meetings of the department-related standing committee and other committees of the House. Number 10, technology adoption for improving the functioning of the members and for more lively conduct of the proceedings of the House. I am sure that all of you would sincerely review of the journey of this august institution over the last 67 years and come out with useful suggestions on reforms required and the way forward so that this exalted institution can rise to the heights that are expected of it. Your suggestions will be given a serious consideration. On this momentous occasion, I compliment and thank all the 2,282 members who have had the honor of being part of this journey, the presiding officers, the panel chairpersons, the leaders of the House and the leader of the opposition, ministers, leaders of various parties in the House, staff of the Secretariat, the media, and the people for contributing to this journey. The last session of the House
has proved to be the most productive in several years, and let us continue with that spirit. This is my observation on this occasion of the 250th session of Parliament. Now we go ahead with the views to be expressed by different people of this House, and we'll commence it with the intervention of the Honorable Prime Minister. सभापति एम वेंकैया नायडू ने कहा कि उच्च सदन ने अपने 67 वर्षों की यात्रा के दौरान देश में सामाजिक आर्थिक सुधार में बहुमूल्य भूमिका निभाई है। सभापति ने सदन के कामकाज को सुचारू और प्रभावी ढंग से चलाने के लिए 10 सुझाव भी दिए। आप बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। जारी है देश की शासन व्यवस्था में राज्यसभा की भूमिका और सुधारों की आवश्यकता पर संसद संवाद। कभी चर्चा चल रही थी संविधान निर्माताओं के बीच में कि सदन एक हो या दो हो, लेकिन अनुभव कहता है कि संविधान निर्माताओं ने जो व्यवस्था दी वो कितनी उपयुक्त रही और कितना बढ़िया कंट्रीब्यूशन किया है। अगर निचला सदन जमीन से जुड़ा हुआ है तो उपला सदन दूर तक देख सकता है। राज्यसभा के 250वें सत्र के मौके पर भारतीय शासन व्यवस्था में राज्यसभा की भूमिका और सुधारों की आवश्यकता पर उच्च सदन में विस्तृत चर्चा हुई। चर्चा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हस्तक्षेप के साथ विभिन्न दलों के 28 सदस्यों ने अपने विचार रखे। आइए देखते हैं सदन में हुई इस विशेष चर्चा के महत्वपूर्ण सारांश। आदरणीय सभापति जी और सम्माननीय गृह, आपके माध्यम से इस 250वें सत्र के निमित्त मैं यहाँ मौजूद सभी सांसदों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। लेकिन इस 250 सत्रों के दरमियान ये जो यात्रा चली है, अब तक जिन जिन ने योगदान दिया है वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं। मैं उनका भी आदरपूर्वक स्मरण करता हूँ। 250 सत्र, ये अपने आप में समय व्यतीत हुआ ऐसा नहीं है, एक विचार यात्रा भी रही है। जैसा आपने कहा कि कभी एक बिल ऐसा आया था तो जाते जाते उसी के बिल्कुल अलग सा नया बिल इस प्रकार से आया। समय बदलता गया, परिस्थितियां बदलती गई और इस सदन ने बदली हुई परिस्थितियों को आत्मसात करते हुए अपने को ढालने का प्रयास किया। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी चीज़ है और इसके लिए सदन के सभी सदस्य जिन्होंने तब तक काम किया वो बधाई के पात्र हैं। वे हमारी विचार यात्रा का प्रतिबिंब है, भारत की विकास यात्रा का प्रतिबिंब है और वैश्विक परिवेश में भारत किस प्रकार से नई नई बातों को लीड करने का सामर्थ्य रखता है उसका उसमें प्रतिबिंब है। और ये काम इस सदन से हुआ है, इसलिए सदन अपने आप में गौरव अनुभव करता है। मेरे लिए सौभाग्य का विषय है कि आज इस महत्वपूर्ण अवसर का साक्षी बनने का और इसमें शरीक होने का मुझे अवसर मिला है। कभी चर्चा चल रही थी संविधान निर्माताओं के बीच में कि सदन एक हो या दो हो, लेकिन अनुभव कहता है कि संविधान निर्माताओं ने जो व्यवस्था दी वो कितनी उपयुक्त रही है और कितना बढ़िया कंट्रीब्यूशन किया है। अगर निचला सदन जमीन से जुड़ा हुआ है तो उपला सदन दूर तक देख सकता है। और इस प्रकार से भारत की विकास यात्रा में निचले सदन से जमीन से जुड़ी हुई तत्कालीन चीज़ों का अगर
प्रतिबिंब व्यक्त होता है, तो यहाँ बैठे हुए महानुभावों से, क्योंकि ऊपर है, ऊपर वाला जरा दूर का देख सकता है, तो दूर की दृष्टि का भी अनुभव, इन दोनों का कॉम्बिनेशन इन हमारे दोनों सदनों से हमको देखने को मिलता है। इस सदन ने कई ऐतिहासिक पल देखे हैं, इतिहास बनाया भी है और बनते हुए इतिहास को देखा भी है, और जरूरत पड़ने पर उस इतिहास को मोड़ने में भी इस सदन ने बहुत बड़ी सफलता पाई है। उसी प्रकार से इस देश के गणमान्य दिग्गज महापुरुषों ने इस सदन का नेतृत्व किया है, इस सदन में सहभागिता की है, और इसके कारण हमारे देश की इस विकास यात्रा को, और आज़ादी के बाद के बहुत सी चीज़ें गढ़नी थी, अब तो 50-60 साल के बाद बहुत सी चीज़ें शेप ले लिया है, लेकिन वो शुरुआत काल में फियर ऑफ अननोन से हमें गुजरना पड़ता था। उस समय जिस मैच्योरिटी के साथ सबने नेतृत्व किया है, दिया है, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आदरणीय सभापति जी, ये सदन की बड़ी विशेषता है, और दो पहलू खास है। एक तो उसका स्थायित्व, परमानेंट कहें या इटर्नल कहें, और दूसरा है विविधता, डाइवर्सिटी। स्थायित्व इसलिए है, इटर्नल इसलिए है कि लोकसभा तो भंग होती है, इसका जन्म हुआ, अब तक कभी इसको न भंग हुई है न भंग होना है, यानी ये इटर्नल है। और दूसरा है विविधता, क्योंकि हाँ, राज्यों का प्रतिनिधित्व प्राथमिकता है, एक प्रकार से भारत के फेडरल स्ट्रक्चर की आत्मा यहाँ पर हर पल हमें प्रेरित करती है। भारत की अनेकता के, एकता के जो सूत्र है, उसकी सबसे बड़ी ताकत इस सदन में नज़र आती है, और वो समय समय पर ये रिफ्लेक्ट भी होती रहती है। इस सदन का एक और लाभ भी है कि हर किसी के लिए चुनावी अखाड़ा पार करना बहुत सरल नहीं होता है, लेकिन देश हित में उनकी उपयोगिता कम नहीं होती है, उनका अनुभव, उनका सामर्थ्य उतना ही मूल्यवान होता है। तो ये एक ऐसी जगह है कि जहाँ इस प्रकार के सामर्थ्यवान महानुभाव, भिन्न भिन्न क्षेत्रों के अनुभवी लोग, उनका लाभ देश के राजनीतिक जीवन को, देश के नीति निर्धारण के अंदर उनका बहुत बड़ा लाभ मिलता है, और समय समय में मिला है। वैज्ञानिक हो, खेल जगत के लोग हो, कला जगत के लोग हो, कलम के धनी हो, ऐसे अनेक महानुभावों का लाभ, जिनके लिए चुनावी अखाड़े से निकल करके आना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इस व्यवस्था के कारण हमारी बौद्धिक संपदा का भी एक रिचनेस हमें इसे प्राप्त हुई है। और मैं मानता हूँ इसका सबसे बड़ा उदाहरण बाबा साहब आम्बेडकर स्वयं है, क्योंकि किसी न किसी कारण से उनको लोकसभा में पहुँचने नहीं दिया गया, लेकिन यही तो राज्यसभा थी जहाँ बाबा साहब आम्बेडकर के कारण देश को बहुत लाभ मिला, और इसलिए हम इस बात का गर्व करते हैं कि ये सदन है जहाँ से देश को बाबा साहब आम्बेडकर जैसे अनेक महापुरुषों का हमें बहुत ही लाभ मिला। ये भी देखा गया है कि एक लंबा कालखंड ऐसा था कि जहाँ विपक्ष जैसा कुछ खास नहीं था, विरोध भाव भी बहुत कम था, ऐसा एक बहुत बड़ा कालखंड रहा, और उस समय जो शासन व्यवस्था में जो लोग बैठे थे उनको वो सौभाग्य रहा कि उनको इसका बहुत बड़ा सौभाग्य भी मिला, जो आज नहीं है। आज डगर डगर पर संघर्ष रहते हैं, डगर डगर पर विरोध भाव व्यक्त रहता है, लेकिन उस समय जबकि विरोध पक्ष न के बराबर था, इस सदन में ऐसे बहुत ही अनुभव और विद्वान लोग बैठे थे कि उन्होंने शासन व्यवस्था में कभी भी निरंकुशता नहीं आने दी, शासन में बैठे हुए लोगों को सही दिशा में जाने के लिए प्रेरित करने के कठोर काम इसी सदन में हुए हैं। आदरणीय सभापति जी, हमारे प्रथम
उपराष्ट्रपति जी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ने इस सदन के संबंध में जो बात कही थी, मैं उसको आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूँगा। उस समय राधाकृष्णन जी ने कहा था, हमारे विचार, हमारा व्यवहार और हमारी सोच, हमारे विचार, हमारा व्यवहार और हमारी सोच ही दो सदनों वाली हमारी संसदीय प्रणाली के औचित्य को साबित करेगी। संविधान का हिस्सा बनी इस द्विसदनीय व्यवस्था की परीक्षा हमारे कामों से होगी। हम पहली बार अपनी संसदीय प्रणाली में दो सदनों की शुरुआत कर रहे हैं। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपनी सोच, सामर्थ्य और समझ से देश को इस व्यवस्था का औचित्य साबित करें। 250 सत्र की यात्रा के बाद, अनुभव का इतना संपूर्ण होने के बाद, वर्तमान की और आने वाली पीढ़ियों की दायित्व तो और बढ़ जाता है कि डॉक्टर राधाकृष्णन जी ने जो अपेक्षा की थी, कहीं हम उससे नीचे तो नहीं जा रहे हैं? क्या हम उन अपेक्षाओं को पूरा कर रहे हैं, या बदलते हुए युग में हम उन अपेक्षाओं को भी और अच्छा वैल्यूएडिशन कर रहे हैं? ये सोचने का समय है और मुझे विश्वास है कि सदन की वर्तमान पीढ़ी भी और आने वाली पीढ़ी भी डॉक्टर राधाकृष्णन जी की अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए निरंतर प्रयास करती रहेगी। जैसा अभी आदरणीय सभापति जी ने कहा, अगर हम पिछले 250 सत्रों की विवेचना करें तो कई महत्वपूर्ण ऐतिहासिक बिल यहाँ पास हुए हैं, जो एक प्रकार से देश के कानून बने, देश के जीवन को चलाने का आधार बने हैं। और अगर हम पिछले 5 साल के और देखें, यही सदन है जिसने 3 तलाक का कानून होगा कि नहीं होगा, हर एक को लगता था यहीं पर अटक जाएगा, लेकिन इसी सदन की मैच्योरिटी है कि उसने एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण विमेन एम्पावरमेंट का काम इसी सदन में किया। हमारे देश में आरक्षण के विलोक करके हर पल संघर्ष के बीज बोए गए हैं, उसमें से तनाव पैदा करने के भरसक प्रयास भी किए गए हैं, लेकिन ये गर्व की बात है कि इसी सदन ने सामान्य वर्ग के गरीब परिवार का 10% आरक्षण का निर्णय किया, लेकिन देश में कहीं तनाव नहीं हुआ, विरोध भाव पैदा नहीं हुआ, सहमति का भाव बना, ये भी इसी सदन के कारण संभव हुआ है। इसी प्रकार से हम जानते हैं GST लंबे अरसे थे, जो को भी शासन में जिसकी जिम्मेवारी है, हर एक ने मेहनत की, कमियां है नहीं है, सुधरनी चाहिए नहीं सुधरनी चाहिए, ये सारी भी डिबेट चलती रहेगी, लेकिन वन नेशन वन टैक्स सिस्टम की ओर इसी सदन ने सर्वसम्मति बना करके देश को दिशा देने का काम किया है, और उसी के कारण एक नए विश्वास के साथ विश्व में हम अपनी बात रख पा रहे हैं। देश की एकता और अखंडता इसी सदन में 1964 में जो वादे किए गए थे कि 1 साल के भीतर भीतर इस काम को कर दिया जाएगा, जो नहीं हो पाया था, वो धारा 370 और 35A इसी सदन और देश को दिशा देने का काम इस सदन ने पहले किया, बाद में लोकसभा ने किया है, और इसलिए ये सदन अपने आप में देश की एकता अखंडता के लिए इतने महत्वपूर्ण निर्णय के अंदर इतनी जो भूमिका अदा की है वो अपने आप में, और ये भी एक विशेषता है इस सदन इस बात के लिए, जिस बात को भी याद करेगा कि संविधान के अंदर धारा 370 आई, उसको इंट्रोड्यूस करने वाले मिस्टर एन गोपाला स्वामी, वो इस सदन के पहले नेता थे, फर्स्ट लीडर थे वो, तो उन्होंने इसको रखा था और इसी सदन ने उसको निकालने का काम भी बड़े गौरव के साथ करके वो एक घटना अब इतिहास बन चुकी है, लेकिन यहीं पर हुआ है।
हमारा संविधान निर्माताओं ने हम लोगों को जो दायित्व दिया है, हमारी प्राथमिकता है कल्याणकारी राज्य, लेकिन उसके साथ एक जिम्मेवारी है राज्यों का कल्याण। यानी भारत है सच, हम कल्याणकारी राज्य के रूप में काम करें, लेकिन एट द सेम टाइम हम लोगों का दायित्व है राज्यों का भी कल्याण, और ये दोनों मिलकर के, राज्य और केंद्र मिलकर के ही देश को आगे बढ़ा सकते हैं। और उस काम को करने में इस सदन ने, क्योंकि ये राज्य का रिप्रेजेंटेशन पूरी ताकत के साथ करते हैं, बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। और हमारी संवैधानिक संस्थाओं को ताकत देने का भी हमने काम किया है। हमारा संघीय ढांचा हमारा देश के विकास के लिए सबसे अहम शर्त है, और राज्य और केंद्र सरकारें मिलकर के काम करें तभी प्रगति संभव होती है। राज्यसभा इस बात को सुनिश्चित करती है कि देश में केंद्र और राज्य सरकारें प्रतिद्वंद्वी नहीं है, लेकिन हम प्रतिभागी बनकर के, सहभागी बनकर के देश को आगे ले जाने का काम करते हैं। बहुत ही नीतियां केंद्र सरकार बनाती है, उस नीतियों में राज्यों की अपेक्षाएं, राज्यों की स्थिति, राज्यों का अनुभव, राज्यों की रोजमर्रा की दिक्कतें, उन बातों को सरकार की नीति निर्धारण में बहुत ही सटीक तरीके से कोई ला सकता है तो ये सदन ला सकता है, इस सदन के सदस्य ला सकते हैं। और उसी का उसका लाभ फेडरल स्ट्रक्चर को भी मिलता है। भारत सरकार और राज्य सरकार मिलकर के देश को आगे, सबका में एक साथ होने वाले नहीं हैं, कुछ काम इस 5 साल होंगे तो कुछ काम अगले 5 साल होंगे, लेकिन दिशा तय होती है और वो काम यहाँ से हो रहा है, ये अपने आप में। आदरणीय सभापति जी, 2003 में जब इस सदन के 200 साल हुए थे तब भी एक समारंभ हुआ था, और तब भी सरकार एनडीए की थी और अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, तो उस 200 में सत्र के समय जो आदरणीय अटल जी का जो भाषण था बड़ा इंटरेस्टिंग था, उनकी बात करने का अपना एक लहजा था। उन्होंने कहा था कि हमारे संसदीय लोकतंत्र की शक्ति बढ़ाने के लिए सेकंड चैम्बर मौजूद है, और उन्होंने ये भी चेतावनी दी थी कि ये सेकंड हाउस को कोई सेकेंडरी हाउस बनाने की गलती न करें, ये चेतावनी अटल जी ने दी थी, इस सेकंड हाउस को कभी भी सेकेंडरी हाउस बनाने की गलती न करें। अटल जी के उन बात को जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे भी लगा कि कुछ को इसको आज के संबंध में कुछ नए तरीके से अगर प्रस्तुत करना है तो मैं कहूँगा कि राज्यसभा सेकंड हाउस है, सेकेंडरी हाउस कभी भी नहीं है, और भारत के विकास के लिए इसे सपोर्टिव हाउस बने रहना चाहिए। ये एक बात निश्चित है कि भारत फेडरल स्ट्रक्चर है, विविधताओं से भरा हुआ है, तब ये भी अनिवार्य शर्त है कि हमें राष्ट्रीय दृष्टिकोण से ओझल नहीं होना है। राष्ट्रीय दृष्टिकोण को हमने हमेशा ही केंद्रवर्ती रखना ही होगा, लेकिन हमें राष्ट्रीय दृष्टिकोण के साथ राज्य क्षेत्रीय जो हित है इसका संतुलन भी बहुत सटीक तरीके से बनाना पड़ेगा, तभी जा करके हम उस भाव को उस संतुलन के द्वारा आगे बढ़ा पाएंगे। और ये काम सबसे अच्छे ढंग से कहीं हो सकता है तो इस सदन में हो सकता है, यहाँ के माननीय सदस्यों के द्वारा हो सकता है, और मुझे विश्वास है कि वो काम करने में हम निरंतर प्रयासरत हैं। राज्यसभा एक प्रकार से चेक एंड बैलेंस का विचार उसके मूल सिद्धांतों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन चेकिंग और क्लॉगिंग
इसके बीच अंतर बनाए रखना बहुत आवश्यक होता है. बैलेंस एंड ब्लॉकिंग, इसके बीच भी हमें बैलेंस बनाए रखना बहुत आवश्यक होता है. एक प्रकार से हमारे अनेक महानुभाव ये बात बार बार कहते हैं कि भाई सदन चर्चा के लिए होना चाहिए, संवाद के लिए होना चाहिए, विचार विमर्श के लिए होना चाहिए, तीखे से तीखे स्वर में विवाद हो कोई उससे नुकसान होने वाला नहीं है, लेकिन आवश्यक है कि रुकावटों के बजाय हम संवाद का रास्ता चुने. इस 250वें सत्र पे हम सब संकल्प लेंगे, विशेष करके हम लोग भी लेंगे, ताकि आपको कम से कम कष्ट हो, आपकी भावनाओं का आदर हो और आप जैसा चाहते हैं वैसा ये सदन चलाने में हम आपके एक साथी बन करके सारे डिसिप्लिन को फॉलो करते हुए करने का प्रयास करें. इस संकल्प के साथ मैं फिर एक बार इस महत्वपूर्ण पड़ाव पर सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और जिन्होंने यहां तक पहुंचाया है उन सबका धन्यवाद करते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूं. बहुत बहुत धन्यवाद. धन्यवाद जी प्रधानमंत्री. राज्यसभा के 250वें सत्र के उपलक्ष्य पर राज्यसभा की भूमिका और सुधारों की आवश्यकता संबंधी विशेष चर्चा में हस्तक्षेप करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि ये सदन कई ऐतिहासिक पलों का साक्षी रहा है और कई बार इतिहास को बदलने का भी काम किया है. इसी सदन ने एक राष्ट्र एक कर तीन तलाक, सामान्य वर्ग के गरीब लोगों को 10% का आरक्षण जैसे महत्वपूर्ण कानून पारित किए हैं. साथ ही धारा 370 और 35A संबंधी वादे को भी इसी सदन में पूरा किया गया है. उन्होंने कहा कि देश के विकास में राज्यसभा को सपोर्टिव हाउस बने रहना चाहिए. संसद संवाद के अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे अन्य सदस्यों की राय के साथ. देखते रहिए संसद संवाद. नमस्कार. कई राज्य ऐसे हिंदुस्तान में हैं जिनमें बहुत कम जिनका रिप्रेजेंटेशन है. लोकसभा में भी एक आध हैं और यहाँ भी एक दो हैं. मेरा ये सुझाव है कि छोटे से छोटे राज्य का भी कम से कम 6 मेंबर राज्यसभा में आने चाहिए, ताकि हर साल हर दूसरे साल दो रिकार्ड होते रहें लेकिन 6 मेंबर वहाँ रहें. हम देखते हैं कि नॉर्थ ईस्ट का आदमी कोई खड़ा हो जाता है, अकेला हाउस में होता है, कोई सुनता नहीं है. अगर 4-5 हों तो अपनी बात कह सकते हैं.